खबर आगरा से है, जहां आगरा के प्रकाश नगर में लगातार बारिश के कारण हुआ दर्दनाक हादसा। प्रकाश नगर में बारिश के बाद अचानक विद्युत पोल में दौड़ा करंट। विद्युत पोल के पास से गुजर रही 4 गाय आई करंट की चपेट में। 3 गाय की मौके पर ही मौत, 1 गाय हुई गंभीर रूप से घायल। सूचना के बाद बजरंग दल व गौरक्षक दल, विजय सिंह सिकरबार, विजय कश्यप, आकाश कुमार, जय वर्मा, ललित सभी कार्यकर्ता पहुंचे मौके पर। हादसे की सूचना के बाद पुलिस भी पहुंची मौके पर। पुलिस और बजरंग दल द्वारा मृत गायों को भूमिगत कराया। थाना एतमादौला, प्रकाश नगर, सरस्वती इंटर कॉलेज के पास का है ये मामला।